तो फाइनली हम आइसर के शोरूम में आ गए अपना गाड़ी लेने के लिए, क्योंकि यही था मेरा सरप्राइज। नहीं, मजाक कर रहे थे। हमारा एक दोस्त गाड़ी लेने वाला था, उसी के लिए हम आए थे यहाँ पे देखने के लिए। हमको भी बोला चलो, बोले चलिए हम भी देखते हैं क्या है। डिटेल अपना समझा रहा था रेट उट, और रेट उट देखने के बाद हम आ गए गाड़ी पास। गाड़ी देख सकते हैं, यही वाला मेरा दोस्त लेने वाला है, इसीलिए। और दुआ कीजिएगा, देखते हैं हम भी, अगर जो अच्छा रहा किस्मत तो लेंगे जरूर। और हम आ गए यहाँ पे गाड़ी के पास। गाड़ी के पास आके खाना वाना खा रहे थे। खाना वाना खा के, क्योंकि मेरा भी गाड़ी का काम करवाना था मिथिले मोटर में, और हम फटाफट यहाँ पे 380 की स्पीड में टाली काट रहा था। और फाइनली हम टाली उली मेरा कटा ही नहीं, और हम परेशान होकर चले गए चाय पीने के लिए। चाय वो पी के देखते हैं अब कब तक मेरा मालिक जग भेजता है। तब तक के लिए बाय बाय।